जुमे के खुतबों के दौरान दुआ मांगने का हुक्म। शहजाद साहब पेशावर से पूछते हैं, जुमे के दिन जो खुतबा होता है क्या इसके दरमियान दुआ मांगना जायज़ है? हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा सअद अल इमामुल मिंबर फला सलात वला कलाम। जब इमाम मिंबर पे चढ़ जाए तो फिर ना नमाज है ना कलाम है। तो इससे पता चलता है कि खुतबे के मुकम्मल खुतबे के दौरान खामोशी का हुक्म है। तो इसलिए दो खुतबों के दरमियान जो इमाम तवक्कुफ़ करते हैं तो वहाँ भी खामोश रहने का हुक्म है। बाज़ उलमा की ये राय है कि वो वक्त ऐसा है जिसमें दुआ कबूल होती है। जैसे कि हदीस में आता है, जुमे के दिन एक घड़ी ऐसी है जिसमें दुआ कबूल होती है। अक्सर उलमा इस तरफ गए हैं कि वो घड़ी असर की नमाज के बाद है, इसलिए जुमे के दिन असर के बाद दुआ का एहतमाम करना चाहिए। और बाज़ हज़रात की राय है कि दो खुतबों के दरमियान है। तो अगर दो खुतबों के दरमियान वो घड़ी हो जिसमें दुआ कबूल होती है तो फिर दिल में दुआ मांगनी चाहिए, ज़बान हिलाने की इजाज़त नहीं है।